दफा का जिक्र है, एक कैट थी। कैट कैसे बोलती है? और एक डॉग था। डॉग कैसे बोलता है? डॉग बबू। बबू। हाँ, तो कैट और डॉग जो थी ना, वो कर रही थी फाइटिंग। डिश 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 कैसे? फिर ना इतनी सारी फाइटिंग हो गई। फिर ना कैट और डॉग की मम्माज आ गई और दोनों ने मम्मा को बुलाया अपनी। कैसे बुलाया? मम्मा को आवाज कैसे दी? हाँ, ऐसे मम्मा को आवाज दी। दोनों कैट और डॉग दोनों की मम्मा आ गई। डॉग तो डॉग ने कहा मैं स्ट्रांग हूँ। हाँ, कैट ने कहा मैं स्ट्रांग हूँ, डॉग ने कहा मैं स्ट्रांग हूँ। इसी वजह से तो लड़ाई हुई थी। हाँ, लड़ाई। फिर मम्मा ने क्या कहा? मम्मा ने कहा अच्छा जी, तो लड़ाई हो रही है। लड़ाई। फिर लड़ाई हो रही थी ना, तो मम्माज ने सोचा अच्छा एक कंपटीशन करते हैं। उस कंपटीशन में 4 राउंड्स थे। फर्स्ट राउंड जो था उसमें रेसिंग करनी थी, सेकंड राउंड में जंप करके दिखानी थी, थर्ड और फोर्थ राउंड में दोनों को 2 आवाजें निकालनी थी, एक म्याऊ और एक वूफ वूफ। देखना ये था कि 4 राउंड्स में 4 राउंड्स में जीतेगा कौन। दोनों की मम्मा ने ये सेटल किया कि अब हम देखेंगे कि कौन स्ट्रांग है। सबसे पहला कंपटीशन था कि दोनों ने रनिंग करनी है। देखना था कि कौन तेज भागेगा। यस, अब रेसिंग स्टार्ट हुई। ठीक है, दोनों ने रनिंग करना शुरू की तो डॉग आगे बढ़ गया, भागा। कैसे भागा? भाग का बोलो, भागा। सही है, भागा। ठीक है, डॉग फर्स्ट आ गया इसमें। ठीक है, सेकंड पोजीशन में कैट थी। ठीक है, फिर उन्होंने सोचा अब दूसरा कंपटीशन था जंप लगाने का। दोनों ने ये देखा कि देखते हैं कौन हाई जंप मारता है। ठीक है, मैं इतनी हाई जंप हाँ, ऊपर तक आ जाती हूँ। अच्छा जी, इतनी ऊपर तक आ लेकिन कैट और डॉग से ज्यादा नहीं कर सकती आप। कौन जीता? गेस करो कौन जीता होगा, डॉग या कैट? बताओ। डॉग। अच्छा, और आपको क्या लगता है कौन जीता होगा? कैट। यस, उसमें जीत गई कैट। कैट ने कैसे खुशी मनाई? म्याऊ कहके। कैसे कहके? म्याऊ बोलो, म्याऊ। फिर थर्ड कंपटीशन ये था कि दोनों की मम्माज ने कहा अब दोनों म्याऊ बोल के दिखाओ। अब किसने बोला होगा म्याऊ? कैट ने बोला होगा या डॉग ने बोला होगा? बताओ। कैट ने। और इब्राहिम, आपको क्या लगता है, कैट ने या डॉग ने? डॉग ने म्याऊ बोला होगा। अच्छा जी, म्याऊ तो नहीं बोला, डॉग ने नहीं बोला, कैट ने कहा। फिर दूसरा कंपटीशन ये था, जो लास्ट कंपटीशन था, वो ये था कि कौन करेगा। बताओ किसने किया होगा? डॉग ने। इस मामले में इब्राहिम को पता है। हाँ, डॉग ने कैसे किया? बबू अब जो है यहाँ पे हो गया टाई। 2 कंपटीशन कैट ने जीते, 2 कंपटीशन डॉग ने जीते। अब समझ में नहीं आ रहा था, तो ये बात साबित हुई कि डॉग स्ट्रॉन्ग है, अपने हिसाब से स्ट्रॉन्ग है, और कैट अपने हिसाब से स्ट्रॉन्ग है। तो नेवर कंपेयर एनीवन। किसी को आपस में कंपेयर नहीं करना चाहिए। नहीं करना चाहिए ना इब्राहिम? बोलो नहीं। नो बोलो, नो। नो, गलत बात होती है। नेवर कंपेयर एनीवन, है ना? अच्छी लगी स्टोरी? अब जंप